सा हिप आगे की तरफ लाइए, बस। ये वाली टांग सीधी करिए, इसको मोड़ लीजिए, ऐसे रिलैक्स, ऐसे रखिए। जब बोलूँगा टेक अ लॉन्ग ब्रेथ तो लंबी सांस लें, ठीक है, डरना नहीं, गिरोगे नहीं, मैं साइड में करूँगा। टेक अ लॉन्ग ब्रेथ, बस, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। दूसरी साइड सेम प्रोसीजर करेंगे। ये लाइए ऐसे, ये हिप थोड़ा आगे को लाइए, बस बस, यहाँ दीजिए, यहाँ रखिए, ये ऐसे रखिए, इस वाली टांग को सीधी करेंगे और इसको सीधा रखिए, थोड़ा सा आगे लाइए, फिर चलिए आराम से, बस, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोनों पैर एक साथ फिर से लाएं, दोनों पंजे आपकी तरफ खींचें, ठीक है। अंगूठा भी देखिए, एड़ी भी देखिए, वो बराबर, ये ना हिप से